नमस्कार, मैं सीमा न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल की दर्शकों का स्वागत है। आप देख रहे हैं न्यूज एक्सप्रेस की विश्वसनीय खबरें आपके मोबाइल पर। आगे बढ़ते हैं प्रमुख खबरों की ओर। सबसे पहले हेडलाइन। झूलेलाल जयंती से पूर्व जतोई दरबार में हेलमेट वाहन की रैली निकाली गई। के एक दिन पूर्व जताई दरबार से हेलमेट वाहन रैली निकाली गई। संतों एवं विधायक वासुदेव नानी ने हरी झंडी दिखाकर रैली को रवाना किया। क्षेत्र में सूने मकान में हजारों का माल व नकदी चोरी। मौके पर पहुंची पुलिस।
थाना अंतर्गत कंचन नगर दौराई में सूने मकान को चोरों ने बनाया निशाना। मकान से ताले तोड़कर सेठी में रखे बैग से चुराई 16,000 रुपए की नकदी। गुरुवार को कंचन नगर दौराई में एक सूने मकान को चोरों ने बनाया निशाना बनाकर ताले तोड़े और कमरे में रखी सेठी से लगभग 16,000 रुपए की नकदी चुरा ली। मकान मालिक हीर आजाद ने बताया कि वह भीलवाड़ा गई हुई थी। पीछे से पड़ोसियों ने फोन कर उसे चोरी की सूचना दी। वापस लौटी तो मकान के ताले टूटे हुए थे। घर से में अलमारी और सेठी का सामान बिखरा हुआ था। जांच करने से पता चला कि 2 अलग-अलग बैग रखे हुए थे। लगभग 16,000 रुपए की नकदी चोरी हो चुकी थी। साथ ही घरों में ताले भी तोड़े हुए। वीर ने मेरे घर के ताले टूटे हुए थे। मैं भीलवाड़ा गई हुई थी। मेरे पास भाई का फ़ोन आया। वहाँ से उन्होंने कहा कि तेरे घर के ताले टूटे हुए दीदी। तो मैंने वहाँ से आई मैं यहाँ पे आके घर पे देखा मैंने, तो मेरे बेड खुला हुआ था, उसमें सूटकेस निकला हुआ था, उसमें से पैसे निकले थे, सारा घर बिखरा हुआ था। टूटियाँ वगैरह सब तोड़ के ले गए, किचन की, बाथरूम की, वॉश प्रेशर की, सारी अलमारी वगैरह सब खुली हुई थी और स्टोर रूम वगैरह सब खुले हुए थे। कितना कैश ले गए? कैश 14-15 हज़ार कैश थे और उसके अलावा टूटियाँ वगैरह थी। पहले भी कुछ चोरी हुई थी यहाँ? पहले एक बार चोरी हुई थी, तब छत का गेट खुला था, लेकिन अभी छत पर ताला लगा के रखते हैं। कौन सी जगह है ये कंचन नगर दौराई अजमेर। यार किस तरह की वारदात हुई? कल रिपोर्ट प्राप्त हुई 31 तारीख को कंचन नगर के अंदर हाउस नंबर 1/25 है। वहाँ पे कोई ताला तोड़ के अंदर से एक बैग से 10,000 रुपये और एक बैग से 4,000 रुपये ले जाना बताया। ये कहीं भीलवाड़ा गए हुए थे, घर में कोई नहीं रहता, इसका भाई रहता था, एक लेडीज नाम है मीर आज़ाद, उसने रिपोर्ट दी है कल शाम को। अभी नक्शा मौका बना रहा हूँ। सर कोई टूटिया पाइप भी चोरी? टूटिया तो हाथ धोने की है, वॉश बेसिन पे कोई टूटी वूटी निकाली हुई है। सर लगभग कितने की होगी चोरी? 14,000 बताया ना टोटली। आज मौके पे आया? मौके पर आया। अस्पताल में नर्सिंग कर्मियों ने जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन। नेहरू अस्पताल के नर्सिंग कर्मियों ने जिला कलेक्टर को दिया ज्ञापन। पूरी करो हमारी मांगे, पूरी करो हमारी मांगे, पूरी करो। केंद्र सरकार होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। सीएचए एकता जिंदाबाद, सीएचए एकता जिंदाबाद। हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। हम अन्याय नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे। हम अन्याय नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे। हमारी मांगे पूरी करो, हमारी मांगे पूरी करो। हम अन्याय नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे। हम अन्याय नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे, नहीं सहेंगे। होश में आओ, होश में आओ, होश में आओ। अत्याचारियों का हनन हुआ तो खून बहेगा सड़कों पर। अत्याचारियों का हनन हुआ तो खून बहेगा सड़कों पर। विषय में लेकर के आज आप लोग आज हम हमारी मांगों को लेकर जिला कलेक्टर के पास आए हैं, मुख्यमंत्री के नाम ज्ञापन लेकर। जो जैसा कि आप सबको बता के कोरोना काल के अंदर हम सीएचए को 25,000 सीएचए कोविड स्वास्थ्य सहायक लगाए गए थे राजस्थान में महामारी के अंदर। इस ऐसी भयंकर महामारी के अंदर सीएचए ने अपना पूरा योगदान दिया है, पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ अपना काम किया है। चाहे वो वैक्सीनेशन का कार्य हो, चाहे डेंगू का कार्य हो, चाहे मलेरिया का कार्य हो, चाहे सर्वे का कार्य हो, चाहे किसी भी चीज़ का कार्य हो। हॉस्पिटल से हमने बहुत से सीएचओ ने अजमेर पॉक्सो में न्यायाधीश ने आजीवन कारावास व 25,000 का जुर्माना किया। के पोक्सो कोर्ट 1 के न्यायाधीश ने 8 वर्षीय बालक से कुकर्म के मामले की सजा सुनाई है। न्यायाधीश ने आरोपी को आजीवन कारावास की सजा सुनाते हुए 25,000 रुपए के आर्थिक दंड से दंडित किया। आरोपी ने घर के बाहर खेल रहे बालक को सोच जाने के बहाने जंगल में ले जाकर वारदात को अंजाम दिया था। पोक्सो कोर्ट 1 के विशिष्ट लोक अभियोग रुपेंद्र पाल सिंह ने बताया कि 16 मई 2021 को 8 वर्षीय बालक की मां ने रूपनगढ़ थाने में शिकायत देकर बताया कि वह घर के बाहर उसका बच्चा खेल रहा था। इसी दौरान गांव में रहने वाले परमाराम पुत्र अर्जुन राम वहां पहुंचे और बच्चे को सोच जाने के बहाने जंगल में ले जाकर उसके कपड़े। कोर्ट के विशेष न्यायाधीश श्री बन्नालाल जाट साहब ने एक बहुत ही महत्वपूर्ण और ऐतिहासिक फैसला सुनाया है। रूपनगढ़ थाने में परिवादी ने एक रिपोर्ट पेश की थी कि उसका 8 वर्षीय बालक घर से बाहर खेल रहा था, तो आरोपी परमाराम उसको खेलने के बहाने
काकड़ मतलब जंगल की तरफ ले गया और उसके साथ गलत काम दुष्कर्म किया। बच्चा अपना घर पर आया तो घर पर कुछ नहीं बताया। दूसरे दिन जब बच्चे की माँ ने उसके कपड़े विजयनगर में हजरत दादा लटकन शाह रहमतुल्लाह अलैहि का उर्स हर्षोल्लास से संपन्न हुआ। रहमतुल्लाह अलैहि का उर्स हर्षोल्लास के साथ संपन्न हुआ। विजयनगर के ग्राम पंचायत सथाना के हजरत दादा लटकन शाह रहमतुल्लाह अलैहि का उर्स उल्लास के साथ संपन्न हुआ। इस मौके पर स्थानीय लोगों के अलावा भारी संख्या में आसपास के लोगों ने भी शिरकत की। कार्यक्रम में शुक्रानी सरपंच मेरू सिंह राठौर, थाना सरपंच निहाली देवी साहू, उप सरपंच अशोक साहू में अमावस्या पर हजारों श्रद्धालुओं ने पूर्वजों की आत्म शांति के लिए पूजा अर्चना और दान पुण्य किया। चैत्र माह में चैत्र माह की अमावस्या पर हजारों श्रद्धालुओं ने ब्रह्म सरोवर में आस्था की डुबकी लगाकर दिवंगत पूर्वजों की आत्म शांति के लिए पूजा अर्चना कर किए पिंडदान तर्पण। शास्त्रों के मुताबिक अमावस्या पर गत पिता ब्रह्मा के पुष्कर सरोवर स्नान और पूजा करते समय अमृत फल के समान मिलता है। दिवंगत आत्माओं की शांति के लिए पिंडदान करने से दिवंगत आत्माओं को मोक्ष की प्राप्ति होती है। इसी मान्यता के चलते जगत पिता ब्रह्मा के सरोवर में स्नान करके पूजा के लिए श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी। तो आज अमावस्या है, पुष्कर सरोवर में स्नान, पूजा और पिंडदान का। पुष्कर जो है वह समस्त तीर्थों का गुरु है और पितरों का सबसे बड़ा तीर्थ माना गया है पुष्कर। भगवान रामचंद्र जी ने भी अपने पिताजी दशरथ जी का यहाँ बालू मिट्टी से पिंडदान किया और उनको मोक्ष प्रदान किया। अमावस्या जो तिथि है वह पितृकारी तिथि मानी गई है। इस दिन पितृ का कार्य करने का विशेष महत्व बताया गया और वह तीर्थों में ही होता है। तो पितरों के निमित्त जलदान होता है, तर्पण होता है और पिंडदान होता है। और हमारे जो पितृ है वह हमारे देवताओं के भी ऊपर उनका स्थान बताया गया है पितरों का। तो पितृ अगर अपने खुश रहते हैं, पितृ हमारे शांत रहते हैं, उनकी कृपा हम पर बनी रहती है, तो उनके द्वारा हमको व्यापार में वृद्धि, वंश में वृद्धि और सुख समृद्धि ये हमें पितरों के द्वारा प्राप्त होती है। तो हमारे पूर्वजों को अगर हम साल भर में कभी भी ये महीने में कभी याद नहीं कर सकते हैं तो अमावस्या के दिन तीर्थ में जाकर उनके नाम से जलदान अर्चना जैन की आत्महत्या का मामला लगातार बढ़ता जा रहा है। निजी व सरकारी अस्पतालों में अलग अलग तरीके से विरोध प्रदर्शन कर रहे हैं। लालसोट में हुई डॉक्टर अर्चना जैन की आत्महत्या को लेकर राज्य भर के डॉक्टर आंदोलनरत है। जिंदाबाद, मेडिकल यूनिटी जिंदाबाद। 1 2 3 4 बंद करो ये अत्याचार। 1 2 3 4 बंद करो ये अत्याचार। न्याय दो, न्याय दो। में जो हमारी बहन अर्चना शर्मा जी का जो सुसाइड करके दुखांत उनके खून से जो लालसोट की लाल भूमि हुई है, वो हम सब डॉक्टरों के लिए बहुत ही निराशाजनक, बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण। आदमी जब डॉक्टर जब बनता है, कोई भी मेल फीमेल जो भी बनते हैं, अपनी पूरी मेहनत यहाँ तक कि सोने का उनका 1-2 घंटे तक ही रहता है। खबरों को देखने के लिए आपके मोबाइल पर न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपके यूट्यूब न्यूज चैनल को अभी सब्सक्राइब करें और शेयर करें। क्षेत्रवासियों को चेटीचंड व नव सतवार की बहुत बहुत हार्दिक शुभकामनाएं। न्यूज एक्सप्रेस आवाज आपकी यूट्यूब न्यूज चैनल की टीम की ओर से।